लो भाई मुंह मीठा करो। नहीं नहीं, नया आईफोन नहीं लिया। अच्छा, अपने ब्रांड की बॉल भी लॉन्च नहीं की। अच्छा, और करोड़पति तो बिल्कुल भी नहीं बना। क्या उखाड़ क्या लिया है यार। आप लोग पूछते थे ना इतनी सारी बॉल्स का करेगा क्या, तो भाई मेरे बॉल कलेक्शन के लिए जूनियर बॉल कलेक्टर आ गया है, क्योंकि बॉल कलेक्टर पापा बन गया। ये कैसे हो गया। है आपको पता नहीं था कि मेरी शादी हो चुकी है, इसलिए बोलता हूँ सारे वीडियो देखा करो। चलो कोई बात नहीं, खुशी का दिन है यार। तो आपका जूनियर बॉल कलेक्टर प्रिंस है या प्रिंसेस, ये रिवील करेंगे एक यूनिक बॉल के साथ। तो गाइज ये है जेंडर रिवील बॉल। ये दो एक्सप्लोडिंग बॉल्स हैं, एक में भरा है ब्लू पाउडर और एक में पिंक। ब्लू आया तो बॉय, पिंक आया तो गर्ल। तो चलो भाई टाइम टू रिवील। इट्स अ बॉय और नाम है दक्ष।